मशीन में करंट आता है, जैसे इसमें हाथ डालेंगे करंट आएगा, इसमें कपड़ा ड्राई करेंगे करंट आएगा, बॉडी को कहीं टच करेंगे झटका देगा। किस वजह से ये होता है और किस वजह से आपका ड्रायर नहीं चलता है और वॉश नहीं चलता है, उसमें कैसे चेक करें हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा है वॉशिंग मशीन के ऊपर, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के ऊपर। और ये जो टाइमर होते हैं इस पे पानी चला जाता है और कभी कभी क्या होता है गियर बॉक्सर लीक करता है या उसका आईसी लीक करता है, तो मोटर पे पानी गिरता है, मोटर अगर बच जाता है फिर भी करंट उतरता है मोटर को गीला होने की वजह से। और कभी कभी ये होता है मोटर जल जाता है, उसके वजह से भी जैसे ही आप हाथ डालेंगे बहुत जोरों से करंट आता है। अब इसमें हम आपको बताएंगे प्रॉब्लम क्या है। ये फिलहाल वॉशिंग मशीन जो है पैनासोनिक की है। ये जो प्रॉब्लम बता रहे हैं ये हर एक वॉशिंग मशीन में आएगी, जो भी सेमी ऑटोमेटिक की मशीन होती है, जैसे एलजी, सैमसंग, गोदरेज, वर्लपूल, पैनासोनिक, हायर, सारे मशीनों में ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आते हैं, जिसकी वजह से लोग भी परेशान होते हैं। तो ये प्रॉब्लम आता कैसे है, इसमें प्रॉब्लम है क्या, ये चीज हम आपको बता रहे हैं। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये पैनासोनिक की वॉशिंग मशीन है, ये वॉश टाइमर है और ये ड्रेन का रेगुलेटर है और ये स्पिन का टाइमर है और यह जो है वॉश टब है, इसमें कपड़ा को धोया जाता है, मतलब कपड़े को डिटर्जेंट पाउडर पानी लेके इसको कपड़े को धुला जाता है इसमें। और ये जो है इसमें कपड़े को कभी खंगाला भी जाता है और इसमें कपड़े को खंगाला भी जाता है और कपड़े को सुखाया भी जाता है। ठीक है, तो इसमें इसको आज हम चला के दिखाते हैं आपको क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे ठीक किया जाता है। जैसे इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि ये जो हमारा है ये चल रहा है लेफ्ट राइट, और ये जो है हमारा चालू करने पे कुछ आवाज आ रही है, गो गो की आवाज कर रही है, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। कस्टमर का कहना है आवाज आ रहा है लेकिन मोटर चल नहीं रहा, हो सकता है जाम हो गया। तो मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ एक्चुअली में ये प्रॉब्लम आता कहाँ से है और इसको ठीक कैसे किया जाता है। तो अभी हम इसको चालू करते हैं, चालू कर रहा हूँ, तरवा निकल गया। तो यहाँ पे हमने पावर बटन को ऑन कर दिया और यह बोर्ड हमारा बता रहा है कि कितना हमारे पास वोल्टेज आ रहा है इनपुट, और इसको हमने दिया जो सप्लाई वो 260 है, इस समय हाई वोल्टेज है लेकिन कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो इसको हम चलाते हैं, तो वाश वाले को पहले चला के देखते हैं क्या एम्पियर ले रहा है। इधर दिखाइए, ये वाश वाला हमारा चला, एक बार इधर घूमता है और एक बार इधर घूमता है। इसका एम्पियर दिखाइए, मतलब 8 पॉइंट ले रहा है, 0 एम्पियर 8 पॉइंट ले रहा है, मतलब 1 एम्पियर भी नहीं ले रहा है, 5 पॉइंट ले रहा है। जैसे कि ये जब चल रहा है तो 1 एम्पियर से कम ही लेता है, इसका लोड ये सही है। और इसको हम बंद करके अब ड्रायर को चलाते हैं, ड्रायर को भी 6 पॉइंट 5 पॉइंट या 8 पॉइंट लेना चाहिए। ठीक है, तो इसको भी चलाते हैं, आपको यहाँ पे एम्पियर दिखाई दे रहा होगा, 4 मतलब 1 एम्पियर 1 पॉइंट ले रहा है, मतलब 2 मोटर का लोड अकेले ले रहा है। ठीक है, और आवाज सुन रहे हैं, मतलब आपको आवाज सुनाई दे रहा होगा, मतलब वाइब्रेशन हो रहा है, गो की आवाज आ रही है, लाइट जा रहा है, लेकिन मोटर देखिए घूम नहीं रहा है, मोटर बिल्कुल नहीं घूम रहा है। तो दरवाजा उठाने पे वैसे रुक जाता है, लेकिन कितनों स्पीड से चलता है, दरवाजा उठाने पे थोड़ा सा जरूर घूमता है। ठीक है, और मशीन हिलती भी है, तो ये चल नहीं रही है। आपको हम ये दिखा दें कि ये जो वाइब्रेशन हो रही है लेकिन न ड्रायर हो रहा है न कुछ चल रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है। और आपको इधर दिखा दें, थोड़ा इधर दिखाइए, आ रहा है और ये मोटर घूम नहीं रहा है, देखिए ये मोटर घूम नहीं रहा है। अब हम मोटर को चेक करेंगे। इस मोटर को चेक करने के लिए हमको अपना क्लैम मीटर कंटिन्यूटी यानी बीप वाले रेंज पे रखना होगा और बीप बजा के एक बार देखना है। तो अब हम इसका जो मोटर का वायर होता है इसको हम एक एक करके निकालेंगे और तीनों पे कंटिन्यूटी रेंज चेक करेंगे। ठीक है, तो इसमें हमारा कॉमन जो था लगा था वो हमारा इसमें लगा था, व्हाइट वाला हमारा कॉमन है, और ये हमारा स्टार्टिंग हो गया और ये हमारा रनिंग हो गया, ये तो हमको मालूम है। अब आपको बता दें कि इसको चेक कैसे किया जाता है। जैसे कि ये तीनों पे रीडिंग आने चाहिए और इसके बारे में हम कॉमन रनिंग स्टार्टिंग के लिए एक वीडियो बना दिए हैं, फिलहाल के लिए इस पे रीडिंग आना चाहिए। तो देख सकते हैं व्हाइट वाला और ब्लैक वाला हम लेते हैं, कोई रीडिंग नहीं आ रहा, कोई बीप साउंड नहीं। और ग्रे और ब्लैक लेते हैं तो कोई बीप साउंड नहीं, और ग्रे और व्हाइट लेते हैं तो देख सकते हैं यहाँ ग्रे और व्हाइट 2 लूप हमारा सही है, और जिसमें से ये ब्लैक वाला जो स्टार्टिंग हमारा ये जल चुका है। ठीक है, इसलिए जब स्टार्टिंग हमारा जल चुका है तो ये लूप किसी से अटैच नहीं है, इसलिए मोटर स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। अब ये प्रॉब्लम आया कैसे हम आपको बताते हैं, वो कैसे आता है। यहाँ पे अभी हम इसमें पानी डालेंगे, इसमें हम अभी पानी डाल के आपको दिखाते हैं कि प्रॉब्लम आया कहाँ से। मोटर जो मतलब इसका जो स्टार्टिंग खराब हुआ है
वो आया कहाँ से, कैसे वो खराब हुआ, लाइट तेज हुई कि वो पानी से खराब हुआ कि वो चलाने से खराब हुआ, किस वजह से ये खराब होता है, 101% आपको सही जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। पानी को इसमें डालते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने, इसमें पानी अगर हम डाल रहे हैं तो इसको बाहर निकलना चाहिए। और यहाँ यहाँ दिखाइए, आप दिखा दें आपको, ये देख सकते हैं इसके मोटर के ऊपर बरसात हो रही है पानी की, रिमझिम सावन की बरसातें, ठीक है। तो इसको बरसात को जब तक आप बंद करेंगे, जब तक बंद नहीं करेंगे तब तक कितनों ही मोटर बदल देंगे, आपका हर एक मिनट में मोटर आपका जल जाएगा। तो इस पोजीशन पे आपको करना क्या है कि कभी आपका मोटर खराब ना हो। और इसको ये खराब कैसे होता है इसके बारे में पहले हम बताते हैं, फिर आपका मोटर ऐसा उपाय बताएंगे कि आपका मोटर कभी खराब नहीं होगा। प्रॉब्लम आता है वो इस तरह से कुछ स्टॉप करा, इस तरह से कुछ मशीन के ऊपर आईसी लगे होते हैं, इस ड्रम के नीचे इस तरह से आईसी लगे होते हैं, जो कि जब वो ड्रम चलता है तो जब इसमें से मोटर का शाफ्ट आता है ऊपर ड्रम को नचाता है, तो ड्रम जब इधर उधर लेफ्ट राइट ज़्यादा कपड़ा वजन होने पे जब वो इधर उधर लड़ता है तो ये फट जाता है, ठीक है। और कभी कभी क्या होता है, वो नीचे से उचक जाता है तो साइड से पानी जाने लगता है और मोटर पे गिरता है। और कभी कभी ये होता है कि आपका जो मतलब ये बुश होता है, यहाँ पे ये बुश जो है कट जाता है, उसकी वजह से शाफ्ट पकड़ के पानी आने लगता है। ये 3 प्रॉब्लम की वजह से ये फेल हो जाता है और आपका मोटर जितना बार बार जलेगा, जब तक इसको आप पानी का जो रिसाव है जब तक उसको अच्छे तरीके से बंद नहीं करेंगे तब तक आप मोटर को बचा नहीं पाएंगे। जितना भी मोटर लगाएंगे, कोई भी मोटर कितना ओरिजिनल है वो बचने वाला है नहीं। तो ये प्रॉब्लम अक्सर आता है जब लेफ्ट राइट अनबैलेंसिंग कपड़ा डला जाता है और वो लेफ्ट राइट लड़ाता है, तब ये फटता है और तब पानी मोटर पे गिरता है, तब मोटर जलता है। और जब भी मोटर जले आपका, तब भी इसको नया चेंज करवा के तभी मोटर लगवाएं। और मोटर के साथ साथ हम बता दें, एक हमारे पास अब इसमें हम कौन सा मोटर लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, आपको ये चीज बताते हैं। अब देख सकते हैं इसमें अभी हम मोटर यही वाला लगाएंगे, ठीक है। और इसके ऊपर हमने एक कवर लगा दिया और कवर आपको दिखाने के लिए लगाया। अभी इसको हम साकर पे कसेंगे, मोटर को इसको खोल लेंगे, फिर उसके बाद इसको फिर बाद में कसेंगे, फिर उसके बाद इसके ऊपर जो इसका ब्रेक प्लेट होता है उसको कस देंगे, फिर पुली लगा देंगे और उसके बाद ये हम अपने मशीन के टैंक में लगा देंगे। मान लीजिए बाय द वे ये कट भी जाता है तो मोटर पे अगर पानी भी गिरेगा तो किसी तरह से मोटर जलेगा नहीं, कहीं से साइड से भी पानी जाएगा नहीं मोटर के अंदर। तो ये सेफ्टी कवर बहुत ही सस्ता और अच्छे रेट में आता है। मोटर के सेफ्टी के लिए कंपनी को इसको लगा के देना चाहिए। फिलहाल कई कंपनियां इसको लगा के दे रही हैं और बाकी कंपनियां नहीं लगा रही हैं। तो हम लोग भाई रिपेयर करते हैं, जब परेशान हो जाते हैं हम पानी लीकेज से, तो ये चीज़ हम अपना लिए हैं और इससे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। साल 2-2 साल मोटर चलता है, ये कट जाता है और इधर उधर लड़ता भी है लेकिन मोटर बच जाता है, मोटर नहीं जलता है, तो कम खर्चे में मशीन बन जाता है। तो ये दोनों चीज को हम इसमें लगाएंगे। सबसे पहले इसको लगा देंगे, फिर मोटर को लगा देंगे। मोटर का आप कुछ होगा नहीं, बैंडिंग कराएंगे तो वो सही से चलेगा नहीं, क्योंकि बैंडिंग जो होता है वो अलग अलग साइज के तारों से भरा जाता है, जिससे वो आरपीएम सही नहीं देता है। तो हम न्यू मोटर ही लगा रहे हैं और इसमें मोटर को लगाने के लिए हमको ये पार्ट खोलना पड़ेगा। ये पेनी है इसका, इसके चारों तरफ स्क्रू है और इसको खोल के हम मोटर लगा के आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो फिलहाल अभी इसको हम खोलते हैं, तब तक मोटर को बाहर निकालते हैं। ये हमारा बॉडी खुल चुका है, देख सकते हैं चारों तरफ से हमने यहाँ जो स्क्रू लगा था हमने खोल दिया। और इस मोटर का जो स्क्रू होता है साकर से, हम इसको खोल लेंगे और खोल के बाहर दूसरा मोटर इस पे लगाएंगे। और दूसरा मोटर लगाने के बाद फिर ये प्लेट बैठाएंगे, और सॉरी प्लेट बैठाने से पहले मोटर को कसने के बाद वो जो कवर होता है सेफ्टी उसको लगा के उसके बाद ये प्लेट लगाएंगे। ये सब प्लेट और पुली हमको यही वाला लगाना है, मोटर खाली चेंज करना है, ठीक है। तो मोटर को हम चेंज करते हैं, सही है। और ये मोटर हमारा खराब है, तो इसका जो पुली और ये प्लेट है ब्रेक वाला, इसको सारे को खोल के ये मोटर को हम फेंक देंगे कबाड़ में और ये सारा पुली प्लेट इस पे लगाएंगे और इसको भी लगाएंगे। पहले मोटर को हमको वहाँ साकर पे कस देना है ताकि ये कस आ जाए। उसके बाद इसको लगा देना है इस तरह से, इसमें स्क्रू ये प्लेट लगा देना है और उसके बाद स्क्रू लगा देना है इसका, इसमें लगा दे रहे हैं। और अब लगा के वहाँ पे आपको दिखाते हैं। उसके बाद फिर जो आईसील है उसको हम लगाते हैं बाद में। पहले इसको लगा के मशीन को खड़ा कर दें, इस तरह से मोटर को हम लगाएंगे। ये साकर का सारा घाट बैठा देना है
और इसका भी सबका। उसके बाद एक इसका जो लंबा लंबा बोल्ट होता है उसको टाइट कर देना है, वो कवर लगाना पड़ेगा। उसके बाद ब्रेक प्लेट लगाना है, उसके बाद पुली लगाना है। तो अब हमको ये कवर का जो होल है उसको मैच करा लेना है। उसके बाद इसके ऊपर ब्रेक प्लेट को हम रखेंगे, ब्रेक प्लेट का जो होल होता है उसको भी मैच कराएंगे। उसके बाद इसको इधर ऐसे रखो। उसके बाद इसको मैच कराने के बाद स्क्रू को टाइट करेंगे। तो हम टाइट करा के दिखाते हैं। तो अब ये देख सकते हैं हमारा ये प्लेट जो है अच्छे से लग चुका है। अब इसके ऊपर हम यहाँ पे पुली लगा देंगे, और पुली लगाने के बाद अगर इसमें से जो पानी गिर रहा था अगर हम ऐसे ही लगा दें तब भी ये मोटर चलेगा फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। लेकिन ये बगल वाले मोटर को थोड़ा सा परेशानी हो सकती है, तो इसके लिए हमको इसको भी चेंज करना है। तो पहले इसको फिट कर लें, इसको मशीन को उठा के इस पर रख दें, उसके बाद बैलों को चेंज करते हैं। तो अभी हमने जो नीचे का है उसको कसा नहीं है, लेकिन ऊपर वाले का जो साइड से यहाँ स्क्रू लगा था, पीछे भी स्क्रू लगा था, हमने चारों तरफ से स्क्रू खोल के ये साइड में पैनल को कर दिया। अब इस ड्रायर को हम निकाल के देखते हैं। ये इसका जो ड्रम है ये देख सकते हैं, इस पे पकड़िए इसको। ये जो शाफ्ट है इस पे काफ़ी कचरा आ जाता है, इसकी वजह से बुश भी कट जाता है। और इसमें हुआ क्या है एक्चुअली में, ये फटा तो नहीं है, लेकिन यहाँ साइड में देख सकते हैं, ये साइड में ये आपको अच्छे से दिखा दीजिए, साइड में सब उठ गया है, ठीक है। और ये कब कैसे उठा है, जैसे कि इसको अगर हम ऐसे उठा दें तो ये हाथ में आ जाएगा, देख सकते हैं। ये इतना दूर पहले से ही छोड़ रखा था, ठीक है। अभी तुरंत छोड़ा है, ये पहले से छोड़ रखा था। तो इसको हम अगर इसको हम चेंज कर देंगे तो हमारा मशीन जो है अच्छे से चलना चालू हो जाएगा। और इसको चेंज करने के लिए हम पहले इसको अच्छे से साफ़ करेंगे, ताकि जब दोबारा हम मैक्सो बाउंड लगाएं तो वो अच्छे से पकड़ ले। और उस लॉक को निकालेंगे और ये इसको हम डिफेक्टिव में फेंक देंगे, क्योंकि इसका जो बुश है वो भी ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो अब हम इसको चेंज करते हैं। तो अभी यहाँ पे आपको दिखा दें, जो इस पे जो गंदगी लगी थी इसको हमने साफ़ करके और इसमें हमने कंप्रेसर ऑयल अपना जो भी है लगा दिया। और यहाँ पे दिखाइए, जहाँ पे बैलो फिट होगा इसको अच्छे से हमने साफ कर दिया एकदम। और अब जो है हमको इधर दिखाइए, अब जो है हमको एक ओरिजिनल बैलो लेना है, ठीक है। और कंघा हमको यही पुराना वाला, इसमें कंघे में कुछ होता नहीं है, ये नीचे पेनी को पकड़ के रखता है इसको साट के। तो इसको इसमें फिट करके अच्छे से, और इसको हम वहाँ पे बैठाएंगे, ठीक है। तो इसको हम फिट कर लिए हैं। अब इसको फिट करने के बाद इसको हम वहाँ पे बैठाएंगे। तो बैठा के हम आपको दिखाते हैं। और बैठाने से पहले इस पे थोड़ा सा ये मैक्सो बॉन्ड ज़रूर गिरा दें, ताकि यहाँ पे भी गिरा दें, ताकि ये अच्छा पकड़ बना ले, पानी का रिसाव ना होने दे, ठीक है। तो अब हम इसको बराबर से पकड़ के, दोनों हाथ इस तरह से पकड़ के और आसानी से इसमें प्रेस करेंगे रख के, तो ये बैठ जाएगा। तो ये देख सकते हैं अच्छे से बैठ गया है। अब हम दोबारा से इस पे साइड में मैक्सो बॉन्ड को गिराएंगे। अब हमारा ये वाटर लीकेज जो था वो सही हो जाएगा, अब दोबारा से लीकेज नहीं करेगा। और अगर लीकेज भी करेगा तो हमने जो मोटर लगाया उस पर सेफ्टी कवर है, वो संभाल लेगा और ऐसा कुछ होने नहीं देगा। और इसको 24 घंटा लगेगा सूखने में, तब तक हम मशीन को फिट करके और आपको चला के दिखाएंगे, लेकिन पानी इसमें नहीं डालेंगे और चला के आपको दिखाते हैं इसको। यह जो लाख है इसको हमको जरूर से देख लेना है कि बैठ गया है कि नहीं चारों तरफ बराबर। तो हमारा चारों तरफ एकदम बराबर बैठ गया है। तो अब हम इसको ड्रम को इसके अंदर डाल के और शाफ्ट में इसमें पुली में कस देंगे शाफ्ट को, ठीक है। उसके बाद बॉडी को पेच से पूरा टाइट करेंगे, हाथ से इसे पकड़ के, और इसमें जहाँ इसका होल है वहाँ पे रख के और नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो ये चला जाएगा। अभी ये हमारा जा चुका है, नीचे गया है। अब इसको हम यहाँ पे बैठा देंगे और नीचे आपको ये शाफ्ट जो है आ चुका है अब। और इसको हम घाट इसका जो है मैच करके और इस बोल्ट को टाइट करेंगे टामी से, और ये हमारा फिक्स हो जाएगा। और इधर दिखाइए, को बैठा के और उसके बाद जहाँ जहाँ स्क्रू लगा था स्क्रू टाइट कर देंगे। उसके बाद इस मोटर का कनेक्शन जो है हम करके आपको दिखाते हैं चला के।
तो मशीन का हमने पूरा बॉडी फिट कर दिया। मशीन का सारा बॉडी हमने फिट कर दिया, सब स्क्रू जो भी था इसका ऊपर नीचे का सारा कस दिया, और इसमें जो भी मोटर वोटर था फिट करके ड्रम व्रम हमने फिट कर दिया। और अब जो है हम इसका एक काम बचा है, इस मोटर का कनेक्शन कर दें। तो यहाँ पे मोटर का जो वायर है, ये हमारे पास मोटर का 3 वायर है, जिसमें हमको पता है कि ये कॉमन है वाइट वाला, और नजदीक का ये वाइट वाला कॉमन है, और ये हमारा रनिंग है, ये हमारा स्टार्टिंग है। तो यहाँ पे हमारा जो कनेक्शन है उसको हम जोड़ देते हैं। उसके बाद इस मोटर को चला के दिखाते हैं। तो जोड़ने के लिए हम तो यहाँ पे हमने तीनों, जो हमारा कॉमन हो गया, जो हमारा स्टार्टिंग हो गया, जो हमारा रनिंग हो गया, हमने जोड़ रखा। अब इसको हम चालू करके देखते हैं। यहाँ पे लाइट को लगाते हैं और बटन को ऑन करते हैं। अब फिलहाल इसको हम चलाते हैं। इधर दिखाइए, ऊपर घुमाएंगे तो देख सकते हैं ये हमारा काफ़ी अच्छे से स्पीड से चल रहा है। पहले यही नहीं चल रहा था, और फिर हम रखेंगे तो फिर अच्छे से ये चलेगा। और इसको हम बंद करेंगे और इधर देखते हैं ये हमारा चल रहा है कि नहीं। ये भी हमारा चल रहा है। लेफ्ट राइट दोनों साइड चल रहा है। तो हम